हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। सुपटेक स्टूडियो का नए वीडियो में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं 7 किलो का जो स्टेबलाइज़र होता है साउंड बॉक्स के लिए, यानी कि जो डीजे वगैरह कुछ भी चला सकते हैं इससे आप। तो उसी का स्टेबलाइज़र होता है 7 किलो का। तो वो हम आज देखने वाले हैं। तो दोस्तों, ये पहला पार्ट है मेरे वीडियो का। इस वीडियो में पूरा पार्ट नहीं दिया है क्योंकि बहुत लंबा हो जाएगा अगर पूरा पार्ट डाल दूँ तो पहला स्टेप है हमारा कैसे 7 किलो का जो ट्रांसफार्मर होता है वो कैसे हम रेडी करते हैं। ठीक है, वो देख लेते हैं इस पार्ट में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभ और आप देख रहे हैं सुपटेक स्टूडियो। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला स्टेप है हमारा जो बॉबिन बनाना है। इसका तो बॉबिन हम खरीदते नहीं हैं, हम खुद बनाते हैं। तो ये शीट है, ये शीट आप देख रहे हैं, ये फाइबर शीट होता है। देख लीजिए कैसे आप बना सकते हैं इसे। ये हम बॉबिन के अनुसार माप लेते हैं। इसके बाद इसको बेंड करेंगे। ठीक है दोस्तों, एक बात बताना चाहता हूँ कि आप अगर हमारे इस चैनल से आप जुड़े रहेंगे तो आपको क्या क्या मिलेगा मैं थोड़ा सा बता देता हूँ। आपको बहुत सारे स्टेबलाइज़र्स और इन्वर्टर का जो ट्रांसफार्मर होता है वो सब को आपको देखने को मिलेगा। और आपको और भी बहुत सारे ट्रांसफार्मर्स हैं, जैसे कि एलईडी ट्रांसफार्मर है, ऑटो कट स्टेबलाइज़र का ट्रांसफार्मर है। ठीक है, एलईडी ट्रांसफार्मर क्या होता है, जो आप क्या बोलूँ, पूजा पेंडल का जो आप लाइटिंग देखते हैं उसका जो ट्रांसफार्मर होता है 10 एम्पियर, 15 एम्पियर, 6 एम्पियर, 8 एम्पियर, ये सब आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, और अब अगर चाहते हैं ये सब देखना तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे जल्द मिल सके। ठीक है, तो दोस्तों ये है ब्लैक पेपर जो बॉबिन होता है उसके ऊपर, और जो फर्स्ट लेयर सेकंड लेयर जो कॉपर वायर होता है उसके ऊपर देना पड़ता है। और ये जो आप देख रहे हैं इसको हम वाइट पेपर या जो फिल्म पेपर भी बोल सकते हैं इसे।
फिल्म पेपर भी हम कहते हैं इसको, ठीक है। दोस्तों ये जो आप मशीन देख रहे हैं, इसको हम मोटर से नहीं चलाते, हाथ से ही घुमा लेते हैं, ठीक है। दोस्तों ये ट्रांसफार्मर बनाने के लिए 2 टाइप के कॉपर वायर हमें चाहिए होता है। दोस्तों अगर आपको ये स्टेबलाइज़र चाहिए या आपको ट्रांसफार्मर चाहिए या ट्रांसफार्मर का जो फार्मूला है, अगर आपको ये चाहिए तो नीचे कमेंट बॉक्स पे आप कमेंट कर सकते हैं, मुझसे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, और अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे जल्द मिल सकते हैं। अभी तक अगर सोच रहे हैं कि ये चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और मुझे सपोर्ट की बहुत बहुत ज़रूरत है। आगे भी वीडियो मैं बनाता रहूँगा। अगर आप लोगों का प्यार मिले, अगर आप लोगों का प्यार मुझे ऐसे ही मिलते रहे तो मैं और भी वीडियो डालूँगा मेरे चैनल में, ठीक है दोस्तों और भी बहुत सारी चीज़ है मैं डालने वाला हूँ वीडियो में, जैसे कि पिक्सल का जो सर्किट होता है, या चेजर होता है एलईडी लाइट के लिए, ये सब का जो सर्किट होता है ये हम बनाते हैं, और प्रोग्रामिंग भी हम ही करते हैं, ठीक है। तो प्लीज़ मेरे चैनल के साथ आप जुड़े रहिए, और भी लेटेस्ट वीडियो मैं लाऊंगा आप लोगों के लिए, ठीक है दोस्तों।
तो ये हमारा जो कॉइल होता है, तो ये हमारा कॉइल रेडी हो गया। अभी इसको हम कोडिंग करेंगे। तो इसको बोलते हैं हम ई और इसको हम बोलते हैं आई। ठीक है, बहुत सारे लोग तो जानते ही होंगे ई और आई क्या होता है। दोस्तों, ये 7 किलो का जो स्टेबलाइज़र है, इसका नेक्स्ट पार्ट यानी कि पार्ट 2 होगा कि इसका जो बॉक्स है, वो बॉक्स हम कैसे रेडी करते हैं वो हम देखने वाले हैं इसका। दोस्तों, बहुत ही जल्द वो वीडियो भी मैं YouTube में डालूँगा। दोस्तों, ये करीब 20 से 22 किलो तक हो ही जाएगा। ठीक है, और पूरा जब स्टेबलाइज़र कंप्लीट हो जाएगा तब होगा करीब 30 किलो के आसपास। ठीक है, तो ये हमारा ट्रांसफार्मर जो 7 किलो का जो स्टेबलाइज़र का ट्रांसफार्मर है वो रेडी हो चुका है। ये हम वार्निश कर रहे हैं इसके ऊपर। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।